कसम से बस एक बार लगाकर देखो, बालों की लंबाई इतनी बढ़ेगी बस कटवाते रह जाओगे। इसका इस्तेमाल लड़के लड़की दोनों कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आज आपके लिए ऐसा नुस्खा लाया हूं जिसे आपको ना ही बनाना है और ना ही 1 घंटे के लिए लगाना है। कहीं आप भूल ना जाओ, वीडियो को अभी सेव कर लो। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको लेनी है 2 बड़े चम्मच चाय पत्ती और इसे 10 मिनट तक पानी में भिगोकर रखना है ताकि चाय पत्ती के सारे पोषक तत्व इस पानी में आ जाए। अब इसके बाद हम इसे 5 से 7 मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे और फिर छान लेंगे। दोस्तों, इसे लगाने से पहले हमें बालों को शैम्पू से जरूर धोना है। फिर इसके बाद हमें चाय पत्ती के पानी का यूज करना है। इसे आपको अपने बालों में मसाज करते हुए लगाना है और थोड़ी देर बाद बालों को सुखाकर धो लेना है। दोस्तों, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना। बलगम या बार बार खांसी आना और छाती में तो 2 बार लीजिए। इसे कफ, बलगम, खांसी जैसी समस्या से पूरी तरह से ठीक होगी। 3 इस्तेमाल से ही आपको छाती में जगदहन महसूस होती थी, वो ठीक हो जाएगी और आप खुलकर सांस ले पाएंगे। इसे बनाने के लिए दोस्तों, पहले हम अपने घर से इस तरह में एक जिंजर का पीस लेंगे, जैसे हम अदरक कहते हैं। चाहे खांसी हो, कफ हो, फ्लू हो या किसी तरह से हमें कोल्ड हो रखा हो, उसे ठीक करने के लिए अदरक बहुत ही फायदे बना है। आपको यहाँ पर अदरक लेना है और इसके साथ में हम यहाँ पर लेंगे हमें खांसी कफ होने के साथ साथ जिन लोगों का गला भारी रहता है, गले में दर्द होता है, उनके लिए तो उसको क्लोज बहुत फायदेमंद है। आप यहाँ पर 5 सबूत लोग लीजिए और 10 ग्राम के बराबर आपको अदरक लेना है। देखिए, इस तरह से इसको आपको छिलने की जरूरत नहीं है और इसे बनाने के लिए हम पहले से थोड़ा सा लेंगे, हल्का सा ऐसे कूट लीजिए और उसके बाद आप 1 गिलास में ताजा दूध लीजिए और उस दूध में हम दोस्तों कोटे हुए अदरक मिला देंगे, क्योंकि ये हमारे गले के लिए अच्छा होता है, साथ ही साथ हमारी छाती के लिए भी अच्छा है। आप 1 चम्मच के बराबर शहद इसमें डाल दीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। जैसे कि आप रात को नॉर्मल दूध पीते हैं, उसकी जगह पर आप इस दूध को पी और फिर देखिए आपकी छाती की जगदन कैसे खुलना शुरू होगी।